हेलो एवरीवन एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। सो आज हम अपना बाइक का रॉकर को बनाने जा रहे हैं। आप लोग भी मेरा प्रीवियस वीडियो लोग में सुन ही रहा होगा कि मेरा बाइक कितना आवाज़ दे रहा है। सो अभी हम बसर का एक जगह मिल गया मैकेनिक जहाँ में ये मेरा रॉकर को एडजस्ट कर देगा बोले। हम उस दिन से बसर में ढूंढ रहा था, एक भी नहीं मिल रहा था मैकेनिक, बस फाइनली अभी जाके हमको मिल गया। सो आप लोग मेरा वीडियो को एंड तक देखते रहना। आज हम पूरा प्रोसेस दिखेगा मेरा बाइक को खोलने से लेके बनाने तक, फिर वापस जोड़ने तक। सो वीडियो को एंड तक देखना। ये ईटानगर में क्या बोलते हैं, वहाँ में एक मैकेनिक है बिट्टू बोल के, उसका उधर में कभी भी बाइक मत बनाओ हो सकने से। वो सिर्फ आप लोग का पैसा लूटेगा। मेरा बहुत लूटा है, 20,000 से ज़्यादा मेरा पैसा लूटा है वो जो ना। हम शुरू में मालूम नहीं था, तो हम डीलर में जाके मेरा बाइक को चेक किए तो बस एक वायर था, ये जो आपका कूलर का जो वायर होता है ना, ये जो जब फैन ऑन होता है वो ऑन का वजह से मेरा बाइक जो स्टार्ट नहीं हो रहा था जल्दी। उसको वो जो बिट्टू जो ये खराब है वो खराब है बोल बोल के 20,000 ऐसे मेरा ज़्यादा चला गया। और ये बिट्टू मैकेनिक का आपका लोकेशन होगा, आपका ये क्या बोलते हैं, डीएन कॉलेज जाने से मेन हाईवे जाते हैं ना, सीधा जाते जाओ चंदनगर साइड, वहाँ में एक किचन बार एक खोला है ना नया से, जहाँ में आपका ये बुलेट का भी सामान मिलता है, बुलेट को भी बनाते हैं। उसका जस्ट अपोजिट में वो मैकेनिक को कभी बनाने मत दो, वो ठीक नहीं है, सिर्फ पैसा लूटता है वो। तो हम भी लोकेशन पहुंच गए, अभी पूछ के देखते हैं कल ही है कि नहीं है, पूछताछ करके दिख गया। खाली हो गया क्या भैया? हाँ भैया खाली हो गया, होने लग गया। सो फाइनली अभी मेरा बाइक को बनाएगा। उससे पहले भैया हम दोनों एक बार टेस्ट ड्राइव कर लेगा क्या प्रॉब्लम है, रॉकर का साउंड है कि नहीं है। बाइक को अभी बनाएगा। ईटानगर में अच्छा से नहीं बना था तो बसर में बना देगा। आवाज़ सुनाई दे रहे थे ना, रोकर का ही है क्या? रोकर का ही है ना? क्या जो सो अभी मेरे बाइक का पार्ट्स को खोल रहे हैं। हम भी अभी इतना श्योर नहीं है कि रोकर का साउंड है कि नहीं है। पूरा बॉडी पार्ट्स खोलने का तभी मालूम हुआ कि रोकर का साउंड है कि नहीं है। सो आप लोग एंड तक देखना वीडियो को। इसको निकलना, इसको इसको दोस्तों बोल दो, ठोक दिया ना। बहुत समय से गाड़ी नहीं बनाएगी। सिक्के करके रखना है, बाद में पूरा और भूल जाएगा नहीं करने से। ये सब लोग भी करते नहीं रहने से भूल जाते हैं ना, पूरा भूल जाते हैं। गाड़ी लोग भी ऐसे होता है, तो बहुत समय तक नहीं चलाने से थोड़ा भूल जाते हैं कार लोग को। अंदर का एक सामान चेक करने में पूरा खोलना पड़ता है। आई होप बस छोटा सा वो रोकर का साउंड होने से ठीक है, दूसरा कुछ बड़ा इशू नहीं होने से ठीक है। बड़ा इशू होने से बहुत खर्चा हो जाएगा, बस रोकर साउंड होने से ठीक ही है, एडजस्ट कर सकते हो उसको।
तुम चला कार एक पेट से हमको पीला लेके भाग गया ना। हाँ अरे मेरा वो गिर रहा था कूलें। क्या जो अरे ये लास्ट टाइम वो गलती उसका बत्ती हो गया था, मतलब बना दिया था जब मैं इसको एडजस्ट करने के लिए। वो एक्चुअली जो मैकेनिक बनाया था ना, वो जो अच्छा से उसको लॉक नहीं किया था क्या शायद, उसका वजह से पूरा जो इंजन जो लीक हो रहा था, तो हम वापस जाके उसको ही बना नहीं दिया था। वहाँ का गम वहाँ रह गया ना, अभी तो नहीं होते। तो जब हम थोड़ा उसमें इमरजेंसी था बोल के थोड़ा सा गम लगा के आ गया था, वापस जाके बना नहीं दिया था। क्या जो हाँ एक तो टूट गया था मेरा ना। हाँ एक तो टूटा था मेरा। तीन तो था, एक तो टूट गया था वो शायद। हाँ वो ऊपर साइड टूट गया था, इसलिए अभी बीच बीच में नहीं खोलने से शायद टाइट होता है क्या। सो आप लोग देख ही रहा होगा बाइक खोलने में कितना समय लगता है, खासकर MT का। इसमें बहुत सारा नोट्स पार्ट्स होते हैं, तो खोलने में बहुत टाइम लग जाता है। 1 घंटा से ज़्यादा तो लग ही जाते हैं। हम वीडियो को तो हम शॉर्ट किए, बट यहाँ में हमको बहुत रुकना पड़ रहा था। आप देख ही रहे कितना पार्ट्स है, हमें नोट्स ये सब पूरा खोलना पड़ता है एक एक को। इंजन तो नहीं गिरेगा होगा ना, ऑयल जो टाइमिंग चेन तो ठीक है तो ना, उसने नया ही डाला था टाइमिंग चेन पूरा। टाइमिंग चेन का में कुछ एक तो ऐसे घुराने लगा कुछ होता है, वो भी कभी कभी ऐसे आवाज़ देता है ना खराब होने से। उसको क्या बोलता था? एडजस्टर तो ठीक होता होगा। हाँ इससे खराब से ढीला हो रहा है। हाँ उस दिन सबको साथ में हम चेंज किया था ना पूरा। ऐसे रोकर को क्या से टाइट कर दे? गेट से टाइट नहीं होता। वो है क्या? वहाँ से टाइट कर दे? लूज है क्या? लूज है, उसका वजह से साउंड देते हैं ना। रोकर तो खराब तो नहीं हुआ ना? ऐसा नज़दीक अब रोकर बहुत एक्सपेंसिव है ना। ऐसे बाहर में ही लगाने से ही 6-7 बोलते हैं क्या समथिंग कुछ। डीलर में तो थोड़ा 9 ऐसे बोलते हैं। MT का और ये B3 का बहुत दाम है। ठीक है खराब नहीं है तो अच्छे। हम खराब हो गया सोच रहा था। ए भैया थोड़ा ये पेन का पीछे का उसको थोड़ा बालू को थोड़ा ऐसे हटा दीजिए ना। हाँ। गंदा गिरेगा। अच्छा यहाँ से ये सामान से टाइप करते हैं ना, ये तो हर किसी के पास नहीं होगा। तो बसर में तो है ही नहीं शायद बनाने वाले MT को। आप ही है क्या एक? वो अमित भी आपको बोलते हैं बना बोल के। मेन हमको लगता है सामान वामान खोलने बनने होगी ऐसे बोलते हैं क्या? खोलने के लिए बहुत पार्ट्स होते हैं तो ना। हाँ जमेला है ना, इसलिए आदमी लोग बना सके भी नहीं बनाते लगते। अच्छा जो हाँ न्यूट्रल है। हो गया वो खुर रहा है ना। एडजस्ट हो गया, लूज था क्या? अभी तो ठीक हो जाएगा वो ना।
सो अभी असेंबल कर रहे हैं मेरा बाइक को धीरे धीरे, पार्ट्स को वापस जोड़ रहे हैं। कूलेंट भी पूरा गिर रहा है, कोई बात नहीं, कूलेंट तो नया डाल लेगा। अभी मेरा बाइक भी ख़राब होते रहता है, बनाते रहना पड़ता है, क्या होता होगा। मलिक हो गया, हम वहाँ से और नहीं निकलेगा बोल रहे थे। आपका ग्लू जो हाँ कोलगेट जो हम लोग यूज़ करते हैं ऐसे तय हो गया तो लास्ट में तो बोल्टू बोल्टू लगाओ। इसमें कहाँ कहाँ रखा है इसका? ये पूरा स्टिंग खोल गया क्या और टूट गया ना, इसमें ग्लू लगा देते हैं। हाँ और भी लगाओ। आपका पास कूलेंट है क्या? तो नहीं हो कहाँ से अभी मिलेगा? आपको ये इधर ही भून देना वो भाई अभी परफेक्ट नहीं है लगता अच्छे से, कंफ्यूज होते हैं तो पूरा। कितना महीना से सीख रहे हैं भाई ये? अभी कितना दिन से सीख रहे हैं? एक हफ्ता भी नहीं हुआ है। कोई बात नहीं, धीरे धीरे ना। अभी नया कूलेंट डाल रहा है, पहले का जो कूलेंट था वो तो पूरा गिर ही गया था, इसलिए नया डाल रहा है अभी। सो फाइनली हो गया बाइक भी। आई होप अभी तो ठीक हो जाना चाहिए, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होगा। तो फाइनली बाइक को बना दिया। अभी टेस्ट ड्राइव करके देख रहा था ठीक है कि नहीं है। साउंड सुन के तो अच्छा ही लग रहा है, हम पहले से ठीक लग रहा है साउंड तो अभी ठीक लग रहा है। कुछ प्रॉब्लम होने से भैया का पास वापस आएगा, अभी भैया को हम पैसा दे के चला जाएगा थैंक यू हाँ, अच्छे से बनाने के लिए। आप भी बाद में वीडियो में आ जाएगा होगा, भाई बोल दो। हाँ होगा ठीक है, थैंक यू। हाँ बाद में आएगा कुछ प्रॉब्लम होने से। ओह बसर में पुलिस चेकिंग हो रहे तो शायद हेलमेट नहीं पहनने वाला लोग के लिए क्या। सो आज के लिए बस इतना ही। आई होप आप लोगों को मेरा ये छोटा सा वीडियो अच्छा लगा हो। एंड थैंक्स फॉर वाचिंग माय वीडियोस। और ऐसे ही ब्लॉग देखने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और शेयर भी ज़रूर कर देना। थैंक यू। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए टेक केयर।